तो ये है ज़ेक अलार्म क्लॉक जो मैंने रिसेंटली परचेज की है फॉर माई डेस्क सेटअप। ये काफी कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है, जिसमें आपको लार्ज डिस्प्ले मिल जाती है विद डुअल अलार्म फीचर। और जैसे ही आप अपने फोन से इसे पेयर करते हो तो इसका टाइम ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। लैपटॉप पे वर्क करते टाइम मैं इसे अपने सामने रखता हूँ एंड फॉर मोर फोकस आई इवन प्ले बैकग्राउंड म्यूजिक ऑन दिस, क्योंकि इसमें आपको इनबिल्ट ब्लूटूथ स्पीकर भी मिल जाता है। चार्जिंग के लिए आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है विद 8 आवर्स ऑफ बैटरी बैकअप। तो ये काफी यूजफुल प्रोडक्ट है। बाकी इसकी लिंक के लिए डू चेक आउट द कैप्शन एंड बायो।